जी हाँ सिद्धू मूसेवाला हत्याकांड में लॉरेंस बिश्नोई को लेकर ऐसे सबूत सामने आए हैं वो भी जेल से सीधा जो कि सिद्धू के फैंस के द्वारा सोशल मीडिया पर जारी किया गया है आखिरकार क्या है वो सबूत बताएंगे आज के लेटेस्ट अपडेट में दिखाएंगे बकायदा के फादर बलकौर जी का उस तमाम सबूतों को लेकर क्या कहना है उनकी क्या प्रतिक्रिया है इन सबूतों को लेकर वो भी हम आपको सुनवाने वाले हैं आज के लेटेस्ट अपडेट में सबसे पहले ये तस्वीर देखिए आप जो की जेल से सीधा सामने आई है पांच तस्वीरें जो है सामने आई है साथ ही एक वीडियो है वो भी लीक हुई है वो जेल से हुई है जो इसमें वीडियो कॉल करता हुआ नजर आ रहा है लॉरेंस लेकिन सबसे ये तस्वीर जिसमें एल जिसमें एलसीडी लगा हुआ है कई फोन यूज कर रहा है लॉरेंस बिश्नोई एक रूम है जिसमें सारी फैसिलिटीज अवेलेबल है लॉरेंस बिश्नोई के लिए और इतना ही नहीं ये जो तस्वीर है ये जो सबूत है जो जेल से लीक हुई है वो सिद्धू के फैन पेज के द्वारा जो है पोस्ट की गई है ये पांच तस्वीर जो कल से ही पूरे सोशल मीडिया पर बवाल मचा रही है आखिरकार किस प्रकार से सिद्धू मूसेवाला का हत्यारा मौज ले रहा है जेल के अंदर ये आप भले भाती इन तस्वीरों को देख अंदाजा लगा सकते हैं सिर्फ इतना ही नहीं आपको ये जानकारी दे दे कि अगले एक साल तक जो है सिद्धू मूसेवाला का हत्यारा मास्टर माइंड लॉरेंस बिश्नोई अदालत में जो है पेश नहीं होगा सही सुन रहे हैं आप आपको बता दें ये फैसला जो है लॉरेंस बिश्नोई की जान को खतरा है इस वजह से लिया गया उसकी सिक्योरिटी को लेकर लिया गया है आप समझ सकते हैं लॉरेंस बिश्नोई पर एक नहीं सिद्धू मूसेवाला जी के हत्या के ही नहीं बल्कि बहुत सारे मामले जो है दर्ज है और उस वजह से वो कई सालों से जेल काट रहा है इस वजह से उसके जान को खतरा ना हो उस पर कोई हमला ना करे या उसे कोई अगवा ना कर ले इस वजह से जो है उसे अगले एक साल तक अदालत में पेश नहीं किया जाएगा बल्कि ऑनलाइन जो है वीडियो कॉल के जरिए उसे पेश किया जाएगा इन सभी मामलों को लेकर सिद्धू के फादर बलकौर सिंह जी को जो है गुस्सा आ गया है और उन्होंने गुस्से में आकर काफी सारी चीजें जो है पंजाब सरकार को लेकर कह डाली है क्या कहा है उन्होंने सुनिए उनके इस वीडियो को और उनकी इन बातों से अगर आप भी सहमत हैं तो है तो जरूर कमेंट सेक्शन में हैश जस्टिस फॉर सिद्धू मूसेवाला अवश्य लिखिएगा ये पांच तस्वीरें जो मैंने आपको दिखाई है जो सीधा जेल से लीक हुई है उसे लेकर आपकी क्या राय है उन पांच तस्वीरों को लेकर लॉरेंस बिश्नोई का उसे लेकर आपकी जो भी राय है जरूर लिखा कमेंट सेक्शन में लगभग पिछले डेढ़ साल तो जिदा तो आने का सिलसिला परिवार को सपोर्ट कर बड़ी वीडी जी उद्यम की है तो सारियां मैं अपने परिवार की तरफों धनवाद करता ਕਿਉਂਕਿ ਹਰੇਕ ਸੰਡੇ ਨੂੰ ਆਪਾਂ ਜਸਟਿਸ ਦੇ ਨਾਲ ਜੁੜੀਆਂ ਹੋਈਆਂ ਗੱਲਾਂ-ਬਾਤਾਂ ਕਰਦੇ ਆ ਹੁਣ ਤੱਕ ਆਪਾਂ ਕੀ ਕੀਤਾ ਕਿੱਥੇ ਕਿ ਪਹੁੰਚੇ ਆ ਤਾਂ ਕੁਝ ਜੋ ਸਰਕਾਰ ਵੱਲੋਂ ਜਾਂਚੀਆਂ ਕੀਤੀਆਂ ਜਾਂਦੀਆਂ ਨੇ ਜਾਂ ਜੋ ਟੀਸਾ ਜਿਹੜੀ ਪਾਰਦਰਸ਼ਤਾ ਸਰਕਾਰ ਨੇ ਰੱਖੋਣੀ ਹੁੰਦੀ ਹੈ ਉਹਦੇ ਵਿੱਚ ਬਹੁਤ ਵੱਡੀ ਲਾਪਰਵਾਹੀ ਜਿਵੇਂ ਪਹਿਲਾਂ ਵਕਤ ਤੁਸੀਂ ਉਹ ਢਾਈ ਹੁਣ ਵੀ ਕਰ ਰਹੇ ਨੇ ਤਾਂ ਵਦੀਰੇ ਨੂੰ ਵੇਖ ਕੇ ਇਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਲੱਗਦਾ ਜਿੱਦਾਂ ਕੋਈ ਗੈਂਗਸਟਰ ਬਾਦ ਦੇ ਨਾਲ ਗਵਰਨਮੈਂਟ ਦੀ ਕੋਈ ਸਾਠਗਾਠ ਹੁੰਦੀ ਹੈ ਜਾਂ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਕੋਈ ਇਹਨਾਂ ਦੇ ਨਾਲ ਸਮਝੌਤਾ ਕੀਤਾ ਹੁੰਦਾ ਕਿਉਂਕਿ ਇੱਕ ਸਹੀ ਕੰਮ ਕਰਨ ਵਾਲਾ ਗਵਰਨਮੈਂਟ ਦਾ ਸਹੀ ਟੈਕਸ ਪੇ ਕਰਨ ਵਾਲਾ ਨਾਗਰਿਕ ਉਹ ਹਰ ਛੋਟੀ ਗੱਲ 'ਈ ਸੜਕਾਂ ਦੇ ਧੱਕੇ ਖਾ ਰਿਹਾ ਹੈ ਪਰੰਤੂ ਕਾਨੂੰਨ ਨੂੰ ਤੋੜਨ ਵਾਲੇ ਖੌਫ ਪੈਦਾ ਕਰਨ ਵਾਲੇ ਉਹ ਜੇਲ੍ਹਾਂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਇੱਕ ਹੋਸਟਲ ਬਣਾ ਕੇ ਫੌਨਾ ਦੇ ਵਰਤੋਂ ਕਰਕੇ ਉਦਾਂ ਹੀ ਲੋਕਾਂ ਨੂੰ ਧੁਕਾਉਣ ਦਾ ਕੰਮ ਬਾਅਦ ਸਪੂਰ ਜਾਰੀ ਹੈ ਪਿਛਲੇ 2-4 ਦਿਨ ਦੇ ਵਿੱਚ ਤੁਸੀਂ ਵੇਖਿਆ ਹੋਣਾ ਥੋੜਾ ਬਹੁਤਾ ਲੱਗਿਆ ਵੀ ਪੁਲਿਸ ਥੋੜਾ ਜਿਹਾ ਪੈਰਾਂ ਤੇ ਗੋਲੀਆਂ ਮਾਰਨ ਦਾ ਲੱਗੀ ਹੈ 4-5 ਕੇਸ ਹੋਏ ਨੇ ਪਤਾ ਨਹੀਂ ਸੱਚੇ ਜਾਂ ਝੂਠੇ ਰੱਬ ਜਾਣਦਾ ਹੈ। ਪਰੰਤੂ ਵਿਖਾਉਣ ਦੀ ਕੋਸ਼ਿਸ਼ ਕਰ ਰਹੇ ਨੇ ਵੀ ਅਸੀਂ ਐਕਟਿਵ ਆਂ। ਪਰੰਤੂ ਆਪਣੇ ਕੇਸ ਦੇ ਮਾਮਲੇ ਦੇ ਵਿੱਚ ਤਾਂ ਕਿਤੇ ਵੀ ਨਹੀਂ ਲੱਗ ਰਿਹਾ ਵੀ ਕੋਈ ਵੀ ਸਿੱਟ ਦਾ ਅਫਸਰ